हेलो बच्चों, देखो बच्चों, ये क्या है। ये तो खिलौने का दुकान है। यहाँ तो बहुत सारे खिलौने हैं। देखो कितना अच्छा अच्छा खिलौना है। वाओ, बताओ तुमको क्या क्या चाहिए इसमें से। वाह, वो कौन है? वो तो दुकानदार है। बगल में कौन है? बगल में तो बाप रे भालू है। भालू का नकाब है। देखो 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 कितना सुंदर खिलौना है। वाओ, यहाँ पे क्या है? ये क्या, कौन सा खिलौना है? ये तो बच्चों का खेलने वाला है। वाह, ये क्या है? ये तो झुनझुना है। ये क्या है? ये तो बंदूक है। ये कौन है? ये तो डोरेमोन है। डोरेमोन, तुम्हारा बाजा कहाँ गया? ये कौन है? ये तो छोटा भीम है। छोटा भीम क्या कर रहा है? छोटा भीम बाजा बजा रहा है। अरे ये कौन है? ये तो खरगोश है। खरगोश क्या कर रहा है? खरगोश भी बाजा बजा रहा है। और ये क्या है बच्चों? इधर तो बहुत सारे खाने का सामान है। ये क्या है? ये तो कुरकुरे है। ये भी कुरकुरे है। यहाँ पर तो पल्स चॉकलेट भी है। वाह, यहाँ पर तो पार्ले जी भी है। कितना सारा पार्ले जी। ये क्या है? ये तो टीवी है। वाह, ये क्या है? ये तो पीपी चूहा है। ओ दुकानदार, ये पीपी चूहा कितने का है? 10 रुपए का है। ठीक है, इसे रख दो, अभी नहीं लेके जाएंगे, अभी तो हम देखने आए हैं। वाव, कितना सारा खिलौने का दुकान है। वाव, देखो देखो देखो, वहाँ पर क्या है? वहाँ पर तो बहुत सारे ऑटो है। ये तो बड़ा ऑटो है, ये तो छोटा ऑटो है, ये और छोटा ऑटो। ये क्या है? ये तो सुपर बाइक है बच्चों। देखो बच्चों, कितना सुंदर छोटा छोटा सा सुपर बाइक रेड कलर का। वाव, इसको कौन चला रहा है? देखो देखो देखो, ये क्या है? ये तो ट्रैक्टर का ट्रॉली है, पर इसका ट्रैक्टर कहाँ है? पता नहीं कहाँ है। ये देखो कितना छोटा छोटा कार। वाह, ये तो ऑरेंज कलर का है। ये तो बहुत अच्छे से चल रहा है। वाह, ये तो बूम बूम करके चल रहा है। वाह, देखो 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 देखो, बूम, कितना दूर चला गया। ये कौन है? ये तो हनी भी है। ये तो बहुत अच्छे से चलता है। देखो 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 बच्चों, देखो ये कैसे चलता है। वाह, बूम। और क्या क्या है? एरोप्लेन है, कार है, बत्तख है। वाव, कितना सारा खिलौना है यहाँ पर तो। वाव, यहाँ पर क्या है? यहाँ पर तो बहुत सारे छोटे छोटे जंगली जानवर हैं। ये क्या है? ये क्या है? ये तो डक है, पीकॉक है। और ये क्या है? ये तो हिरन है। वाव, देखो वाव, यहाँ पर क्या है? यहाँ पर तो बहुत सारे छोटे छोटे जंगली जानवर हैं। ये क्या है? ये क्या है? ये तो डक है, पीकॉक है। और ये क्या है? ये तो हिरन है। वाव, देखो कितना सुंदर हिरन है। वाव, ये क्या है? देखो देखो देखो, ग्रीन कलर का छिपकली बच्चों। देखो बच्चों, देखो ग्रीन कलर का छिपकली। ये क्या है? ये तो बाजा है। ये तो बहुत अच्छे से चलता है। वाव, ये देखो, चुक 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 क्या ट्रेन। वाव, ये तो कितना लंबा ट्रेन है। वाव वाव, ये क्या है? ये तो छोटा सा कार है येलो कलर का। वाव, ये तो ट्रक है। ये क्या है बच्चों? ये तो शेर का नकाब है। वाव, कितना सुंदर दिख रहा है। वो क्या है? वो तो एरोप्लेन है। ये क्या है? ये तो हेलीकॉप्टर है। वाव, देखो कितना सुंदर सुंदर खिलौना। वाव।